तो आई एम अवैस खान। सो टुडे माय टॉपिक फॉर प्रेजेंटेशन इज डिजिटल आइडेंटिटी एंड डिजिटल कल्चर इन चंपा एंड चंबेली एनालिसिस ऑफ वीडियो। इन दिस शॉर्ट फिल्म चंपा एंड चंबेली कैरेक्टर्स आर एक्चुअली यूजिंग देयर फेक आइडेंटिटीज, दे शोइंग देयर फेक कल्चर एंड फेक आइडेंटिटी ऑन सोशल मीडिया। एक्चुअली फिल्म वॉज बेस्ड ऑन टू कैरेक्टर्स चंपा एंड चंबेली विच आर देयर फेक आइडेंटिटीज यूजिंग ऑन सोशल मीडिया। दे बोथ आर सोशली कनेक्टेड, दे आर यूजिंग फेसबुक एज अ सोर्स इज शोइंग देयर फेक आइडेंटिटीज। The boys used to talk there. After some time, they become friends. They start talk more while using their fake identities and showing fake culture. They both not even know their original identities. In real, they are guys, but they both showing themselves as women. They used to talk each other, expecting they were females. The film also give a review of friendship between Pakistan and India with the help of technology, means how they come across socially to become friends and talk about the friendship of Pak Indo. They also decided to create YouTube page from where they can earn money while using technology because Arvind want to go on the world tour. They both are using the fake identities and character. Champa from India was Arvind and Chambeli from Pakistan is Asad Naeem in reality. Ma'am, next slide. So by using technology, they both get connected and became friends and decided to create YouTube page on which they talked about friendship of Pakistan and India. They both finding love across the borders. They were in the search of finding friendship across Indo-Pak borders that goes beyond politics and fights. And here technology and their digital identities playing vital role. Champa Chambeli is a lighthearted take on going against the animosity between India and Pakistan, following the story of two hopeless romantics from across the borders who in search of love and up crossing paths visually. As they form a new friendship, they do embark on the online mission to aware the dying friendship between the two nations through YouTube. As starting, they don't get much views on YouTube channel. They both get very disappointed, but one day Champa posted one video unintentionally, and on that video they got thousands of views. They both were very happy. Identity, digital identity and digital culture. Basically, identity is the fact being who or what a person or thing is. A digital identity is information on an entity used by computer systems to represent an external agent. That agent may be a person, organization, application or a device. The information contained in a digital identity allows for assessment and authentication of a user interacting with a business system on the web. Without the involvement of human operators, digital identities allow our access to computer and the service they provide to be automated and make it possible for computer to mediate relationship. The term digital identity also denotes certain aspect of civil and personal identity that have resulted from the widespread use of identity information to represent people in an acceptable, trusted digital format in computer system. The user has a means of generating and controlling unique identities as well as some facility to store identity data. A digital culture is a concept that describes how technology and the internet are shaping the way that we interact as humans, if the way that we behave, think, and communicate within the society. Conclusion. All the above discussion is about digital culture, digital identities, and technology, means how they come across to know each other where they both never seen each other in real life, only using their fake identities on social site. Technology playing very vital role in our lives nowadays. And without technology, they both could never know each other. The idea of friendship was very good, but the way they used their fake identities and fake digital culture on social media was totally wrong. So yeah, thank you. Yeah. Okay, thank you, Ovais. Yes, ma'am. आपने literature किस तरह का review किया for writing this paper? मैम, literature मैंने आपके lectures भी वो जेड में चल रहे थे और गूगल भी और ये सब मिलजुल के मैं कैन यू मेंशन जी जी कैन यू मेंशन अ पर्टिकुलर ऑथर जिसको आपने पढ़ा फॉर राइटिंग दिस पेपर? नहीं मैम, पर्टिकुलर ऑथर तो नहीं पढ़ा। अगर आपने पर्टिकुलर
ऑथर नहीं पढ़ा तो फिर आपने लेट मी ओपन योर मिड टर्म एग्जाम एज वेल, बिकॉज अगर आपने ऑथर नहीं पढ़ा तो फिर आपने इसको अटेम्प्ट कैसे किया, क्योंकि एग्जाम तो आप कर नहीं सकते ना बगैर बगैर रीडिंग थे आइडियाज। एग्जाम में आपने क्वेश्चन नंबर 1 अटेम्प्ट किया, क्वेश्चन से पहले इंस्ट्रक्शंस जो हैं वो क्वेश्चन से पहले लिखी हुई हैं। आप जस्ट ट्राई रीडिंग लाउड प्लीज, जो आपकी है जो इंस्ट्रक्शन 2 है, कैन यू रीड इट आउट टू मी प्लीज। यूज एकेडमिक लिटरेचर फ्रॉम गूगल क्लासरूम टू सपोर्ट योर आर्गुमेंट गिवन टेक्स्ट साइटेशंस एंड रेफरेंसेस। हाँ, तो ये यू रियलाइज कि दिस इज वन ऑफ द बेसिक इंस्ट्रक्शंस फॉर अटेम्प्टिंग द एग्जाम। आपने असाइनमेंट दी थी इस एग्जाम से पहले? आई हैड गिवन एन असाइनमेंट एंड आई रियलाइज जी मैंने दी थी, आपने ग्रेड भी मुझे दिया था B+। मेरे पास जो नोट्स लिखे हुए हैं वो ये है कि B+ मस्ट बी टर्न टू 0 इफ स्टूडेंट डज नॉट रीसबमिट अलॉन्ग विद साइटेशंस। तो आपने अभी तक अपना जो मिड टर्म है उस पे साइटेशंस के साथ अपलोड नहीं किया, राइट? तो साइटेशंस के साथ चूंकि अपलोड नहीं किया, जिसकी वजह से आपका B+ जो है वो 0 हो जाएगा। ये मैं आपको दोबारा बता रही हूँ, इन पर्सन इन दिस क्लासरूम असाइनमेंट और मिड को फिक्स नहीं करेंगे तो फिर आपका वहां पे 0 लगा रहेगा, जो B+ है वो 0 बन जाएगा। तो आई एम जस्ट, आप इसको अर्लीस्ट कर देना। आप क्यों चाहते हैं कि अगली क्लास में हम दोबारा इस इशू को चलने से ये मैं अगली क्लास, ठीक है? अपार्ट फ्रॉम दैट, आपके मिड पे डेफिनेटली देयर वाज वन मोर कमेंट एंड दैट इज माय नेक्स्ट क्वेश्चन अबाउट योर प्रेजेंटेशन टुडे, कि आप ये जो प्रेजेंटेशन दे रहे हैं, इस प्रेजेंटेशन में आई कैन सी कि यू आर टॉकिंग अबाउट फेक आइडेंटिटीज एंड यू आर टॉकिंग अबाउट डिजिटल रिलेशनशिप्स। आपने आपके जो असाइनमेंट थी डेफिनेटली उस पे एक कमेंट ये रहा होगा कि वी आर टॉकिंग अबाउट डिजिटल रिलेशनशिप्स, वी आर टॉकिंग अबाउट डिजिटल डिफरेंसेस, राइट? एंड वी आर टॉकिंग अबाउट के इंडिया एंड पाकिस्तान आर वर्किंग और पीपल ऑफ इंडिया एंड पाकिस्तान आर वर्किंग ऑन द डिफरेंसेस एंड बिकमिंग फ्रेंड्स वाया डिजिटल, ठीक है, वाया डिजिटल फोरम्स एक्सेट्रा। तो इस फॉर एनीवन हु वाज वर्क राइटिंग ऑन दिस फिल्म चंपा एंड चंबेली, उसके लिए जरूरी था कि वो पाकिस्तान और इंडिया की जो हिस्टोरिकल डिफरेंसेस हैं उसको जरा देखे, विच मींस के फॉर पास्ट 70 इयर्स इंडिया एंड पाकिस्तान हैव नॉट वर्क्ड हैव नॉट लिव्ड टुगेदर एज फ्रेंड्स। आपको पता है कि इंडिया और पाकिस्तान वेरी वेरी स्ट्रांगली you know, they use their media against each other. ऐसे ही है ना कि इंडिया एंड पाकिस्तान, अगर आप उनकी न्यूज सुन लें और या उनकी, इवन इफ यू आर वॉचिंग देयर फिल्म, यू वुड रियलाइज मोस्ट ऑफ द टाइम्स बोथ द कंट्रीज आर शोइंग ईच अदर एज एनिमीज। ऐसे ही है, ऐसे ही है मैम, ठीक है। तो वो जो हिस्टोरिकल 70 इयर्स की डिफरेंसेस है वो आपके इस आज की प्रेजेंटेशन में वो कवर नहीं हुआ, एंड आई एम श्योर कि आई हैड गिवन दिस कमेंट ऑन योर असाइनमेंट फर्स्ट, और मिड पे चूंकि साइटेशंस नहीं है तो आई हैव नॉट चेक योर मिड। ओके, सो इट्स एक्सट्रीमली इम्पॉर्टेंट कि आप एक तो साइटेशंस डालें, सेकेंडली आई रियलाइज कि आपकी मिड टर्म प्रेजेंटेशन में भी इंडिया और पाकिस्तान का बिफोर डिजिटल वट एवर डिफरेंसेज द टू कंट्रीज हैड बिटवीन देम वो दैट एलिमेंट इज नॉट कवर्ड हियर, राइट? सो आई थिंक दैट नीड्स टू बी कवर्ड। जी, आपको कहना पड़ेगा ना। सेकेंडली आपको थोड़ा सा देखना भी पड़ेगा। फॉर इंस्टेंस यू कैन सी, हाँ, यू कैन रिफर टू के इंडिया टू सर्टन इवेंट्स जिसमें इंडिया एंड पाकिस्तान वर सेइंग बैड थिंग्स अबाउट ईच अदर। तो आप वो जो डिजिटल से पहले वाला टाइम है, डिजिटल से पहले व्हेन द टू कंट्रीज वर सेइंग बैड थिंग्स अबाउट ईच अदर, यू कैन मेंशन दोज बैड थिंग्स इन योर पेपर एज वेल, राइट? एंड देन यू कैन से के इन द पास्ट इंडिया एंड पाकिस्तानी पीपल डिड नॉट हैव कॉमन फोरम्स अवेलेबल वेयर दे कुड टॉक टू ईच अदर और वेयर दे कुड कम्युनिकेट ईच अदर वेयर दे कुड वर्क टुगेदर, राइट? बट राइट नाउ न्यू मिलेनियम एंड डिजिटल डिजिटल टाइम्स हैव अलाउड द पीपल ऑफ द टू कंट्रीज टू वर्क टुगेदर एंड हैव डिजिटल रिलेशनशिप्स एज इज शोन इन दिस फिल्म चंपा एंड चंबेली, राइट?
यस मैम, तो वो उनकी आपकी जो नॉन डिजिटल डिफरेंसेस हैं, अब एज मच एज आई सेड के यू हैव टू टॉक अबाउट डिजिटल रिलेशनशिप्स, बट इन दिस इन केस ऑफ दिस फिल्म यू हैव टू टॉक अबाउट नॉन डिजिटल रिलेशनशिप एज वेल, व्हिच वाज मोस्टली एनिमोसिटी. ओके, सो आई थिंक के आज की प्रेजेंटेशन पे आई थिंक के आपके प्रेजेंटेशन के पॉइंट्स अच्छे हैं. Points, I can realize that you got B plus in your assignment, but at the same time you received a comment that it will become zero if you do not provide citations. Mid maybe citations are essential. Apart from that, I am seeing that you have not looked at their non-digital relationship. So as much as you are talking about digital relationship, you should also talk about their non-digital relationship before this time and compare the non-digital with the digital. Okay. That is also task of this film. Apart from that, I think aapki presentation is fine. Even in your presentation, you can add one last slide that actually shows the citations. Aap apni presentation mein bhi citation ka ek slide add kar sakte hain, which will be useful for you, right? Okay. Assalamu alaikum. My name is Qasim Zafar. I have template question number one, and the movie about which I'm going to talk about is Matrix. 91. It depicts a dystopian future in which reality is perceived by most humans is actually a simulated reality called the Matrix, created by scientific machines to schedule the human population. Computer program Neo learns this reality as drawn into a rebel opposition to the machines. In this, the AI is controlled by the hacker. Neo, who is a simple programmer, discovers that his entire existence is nothing but a simulation. The environment in the simulation is referred as the Matrix. The aim of the movie was to portray, the concept was to map the human into a system for the manipulation. The Matrix is revealed to be a shared simulation of the world as it was in 1999, in which the minds of the aggressive humans are trapped and pacified. As the rebels understand the true nature of reality, they can develop seemingly superhuman abilities. The Matrix is a computer-generated dream world built to keep us under control. AI. In 1988, the idea was to jump map the human brain onto a machine for symbol manipulation. At that time, it was just a bot whose pathfinding capabilities have been programmed to fight against an enemy. The goal of artificial intelligence includes learning, reasoning. Keep improving our technology. The form of technological embodiment leads to the left frame is absent because of the human being. This synthetic intelligence creates a symbol of the sector based on the historical culture beyond of the human, beyond of the human beings. Humans live in a dream state in the matrix, plugged into non-existing worlds, which are our illusion for what humans value in Marx. Third form relates to the repressed body, describes the idea because of the interface between digital fact application. Matrix is all about the repressed frame. Disturbed good and evil take place in our own life, in our own online world. But bodies and demise are represented actually on the body. In Matrix, the repressed body is usually obvious within the scenes where humans are established to machines, they control organic features and the whole movie. Question number two, attempt kill. Are you sure? Question two says the digital identity of a character in a film. So whose identity are you discussing? Discuss all issues around the digital identity. Aapne digital materialism to discuss nahi kiya. Neo's identity. You are talking about Neo's identity. All right. वो मैम सारा ने प्रेजेंटेशन में डिस्कस कर, ये जो मुझे डिफरेंट स्लाइड्स आपके नजर आ रहे हैं,
इनमें से किसी स्लाइड में आपने किसी किस्म का इनटेक्स्ट रेफरेंस नहीं दिया हुआ है. आई कैन अंडरस्टैंड कि इट लुक्स लाइक अ नाइस प्रेजेंटेशन, बट आई एम अनएबल टू सी एनी काइंड ऑफ रेफरेंसेस, राइट? सो बेसिकली आप जरा लिटरेचर जो आपने यूज किया उसको थोड़ा सा आइडेंटिफाई कर दें. इफ यू कैन हियर मी, आई एम इंटरेस्टेड इन knowing what sort of literature have used for preparing this presentation. Artificial intelligence around matrix jo tha, it was the last question of the exam, jisme maine student se clearly kaha tha ki wo matrix mein jo hai usko if you can see here ke question 5 jo hai wo digital materialism hai in matrix, aur question 6 jo hai that talks about environment and artificial intelligence in matrix. So I would have thought ki aapne question 6 attempt kiya and you are saying ki you did not attempt question 6, so I would say ki go back to your exam, find out which question you have attempted and identify the literature that you have used. Any idea what is surveillance or discussion? Having a look over an area, like aapko ek area ka pura view hai. All right, what does that exactly mean? Ma'am, that's what I think is like for example ye jo word hai ye most jagah use hota hai jahan cameras hote hain. Aapko lag raha hai ki surveillance ke words wahan, acha, all right, I understand what you mean. You are saying that many places, for example airport. Yes ma'am, exactly. Any other? Banks. You can say. And banks, airports and banks use cameras for surveillance, right? Yes ma'am. Ma'am, close or, observation keh sakte hain. What do you mean by close observation? Means to ab kisi cheez ko zyada kareeb se dekhna, usko zyada gaur se matlab keh sakte hain. All right. Andrew, aapke ghar mein chote bache hain? जी मैम बिल्कुल है. ऑल राइट, आप उनको करीब से देखते हैं ना? Yes. और गौर से देखते हैं, इज दैट नोन एज सर्वेलेंस? प्रोबेबली. ऑल राइट, शक क्यों हो गया? अभी बैंक्स और एयरपोर्ट्स के मामले में तो आप आई सपोज कि उसामा ने जो पॉइंट ऐड किया था दैट वाज अबाउट बैंक्स एंड सर्वेलेंस. नहीं, गलत नहीं कह रहा था, एक तरह का वो भी क्लोज ऑब्जर्वेशन ही होगी. इफ यू लुकिंग एट समवन थ्रू अ कैमरा, क्या कहते हैं, किसी चीज से भी आप बात कर ले तो वो ऑब्जर्वेशन ही होगी किसी चीज की. ओके, क्लोज ऑब्जर्वेशन होगी. सो व्हाट इज द पर्पस बिहाइंड क्लोज ऑब्जर्वेशन और सर्वेलेंस? टू चेक आउट द सिक्योरिटी आई गेस. सिक्योरिटी, तो बच्चों को आप सिक्योरिटी रीजन से चेक करते हैं? इफ यू हैव चिल्ड्रन इन योर हाउस, आर यू लुकिंग एट देम फॉर सिक्योरिटी रीजन? एयरपोर्ट पे तो काफी ऐसी चीजें हैं विच वुड रिक्वायर सिक्योरिटी और सर्वेलेंस. बैंक्स में भी प्रोबेबली आई थिंक समबडी कैन ट्राई डिस्क्राइबिंग कि बैंक में ऐसी क्या चीज है जिसको सिक्योरिटी एंड सर्वेलेंस की जरूरत है. एंड देन अगेन वी विल गो बैक टू योर कॉमेंट के डू चिल्ड्रन रिक्वायर सिमिलर काइंड ऑफ सिक्योरिटी एंड सर्वेलेंस? मैम मैंने खाली क्लोज ऑब्जर्वेशन की बात की थी. अगर मैं इसमें बच्चों की बात करूं तो आई गेस क्लोज ऑब्जर्वेशन बच्चों पे इम्प्लीमेंट प्रोबेबली कह सकते हैं कि हो सकती है उन लोगों के एक्टिविटीज वगैरह पे एंड ऑल दैट. ऑल राइट, आप ये कहते हैं कि पेरेंट्स जो हैं दे आल्सो क्लोजली ऑब्जर्व देयर चिल्ड्रन एंड दैट कैन बी नोन एज सर्वेलेंस, राइट? That can be defined yes. as surveillance. All right, there is a possibility, लेकिन आपको फिर वो element नजर में रखना पड़ेगा जिसके लिए parents need to closely observe their children. For example, अगर बच्चा teenager है तो you would want to protect child from, for example, drug abuse, right? तो फिर yes. आप कह सकते हैं कि बच्चों पे आपको बड़ी जिसको हम कहते हैं कि उनको क्लोजली ऑब्जर्व करना पड़ता है कि इनकी कंपनी कैसी है वगैरह वगैरह. बट दैट इज समथिंग एल्स. यहाँ पे जब हम सर्वेलेंस की बात कर रहे हैं तो दिस सर्वेलेंस इज डेफिनेटली अबाउट यू नो परहैप्स रिलेटेड टू नेशनल सिक्योरिटी एज वेल.
जो आप बैंक की बात कर रहे हैं, बैंक तो नेशनल सिक्योरिटी की हेडिंग के अंदर आएगा कि नहीं आएगा, और एयरपोर्ट आएगा या नहीं आएगा, बिकॉज टू पीपल हैड मेंशनड टू डिफरेंट थिंग्स. तो फॉर इंस्टेंस जो बच्चे की सिक्योरिटी है वो नेशनल इंटरेस्ट में है, लेकिन उसका उस तरह की सर्वेलेंस से ताल्लुक नहीं है. राइट, चिल्ड्रन आर इम्पॉर्टेंट, देयर वुड बी मेनी अदर लव्ड वंस हु आर एक्सट्रीमली इम्पॉर्टेंट, जिनको आप केयर करते हैं. राइट, आपने कहा क्लोज ऑब्जर्वेशन, सो यू मे बी क्लोजली लुकिंग एट योर मदर्स फेस और योर गर्लफ्रेंड्स फेस. राइट, लेकिन उसका मकसद सर्वेलेंस तो नहीं होगा. वुड दैट रिक्वायर सर्वेलेंस? ओके. ऑलराइट, तो मेरा मकसद आपको ये गलत कहना नहीं था. आई थिंक कि क्लोज ऑब्जर्वेशन का पॉइंट बेसिकली ठीक था. राइट, पॉइंट वॉज राइट, बट यू हैव टू डिफाइन क्लोज ऑब्जर्वेशन किस चीज का. राइट, जब मैंने कहा नेशनल सिक्योरिटी या इवन बैंक का जो इश्यू है वो मॉनेटरी इंटरेस्ट है ना, जो कि पब्लिक एट लार्ज के फंड्स हैं जो कि बैंक्स के पास होते हैं. सो इन द एंड कि अगर बैंक को भी सर्वेलेंस की जरूरत है तो इट्स बिकॉज ऑफ दोज फंड्स जो के दोज फंड्स दैट बिलोंग टू पीपल और दोज फंड्स दैट बिलोंग टू पब्लिक एट लार्ज, तो इसलिए उनकी इम्पोर्टेंस और जो है वो बहुत ज्यादा होती है. सो कैन यू टेल मी कि व्हाट आर द नेम्स ऑफ द ऑथर्स ऑफ दीज टू आर्टिकल्स? कैन यू टेल मी द नेम ऑफ द ऑथर ऑफ द आर्टिकल? Aaron K. Martin, Daniel J. Bernhard. Okay, the names are correct. बीच में एक और नाम था, which was Rosamund E. Van Breckel. Okay, ये जो तीनों authors हैं, they are jointly writing this article, and the article title is Surveillance and Society. Right? तो जो बैंक्स और एयरपोर्ट्स मेंशन किए थे उसामा ने, उन दोनों का ताल्लुक सोसाइटी से है, बहुत क्लोज ताल्लुक है सोसाइटी से, एज मच एज बच्चों का भी ताल्लुक है सोसाइटी से, बिकॉज दे आर आर फ्यूचर जनरेशन. बट यू हैव टू थिंक अबाउट इट कि जब हम चीजों को कहते हैं तो वी हैव टू थिंक ऑफ अ कम्प्लीट कॉन्सेप्ट. राइट, कम्प्लीट कॉन्सेप्ट विल टेल यू मोर क्लियरली कि एयरपोर्ट को सिक्योरिटी एंड सर्वेलेंस की क्यों जरूरत है और बच्चों को किस हद तक सिक्योरिटी एंड सर्वेलेंस की जरूरत है. यू विल हर सर्वेलेंस के पीछे देयर विल बी सम सॉर्ट ऑफ ऑब्जेक्टिव और पर्पस. ओके, सो बेसिकली आई थिंक इन वेरियस क्लासेस वी हैव बीन डिस्कसिंग के हमारा जो सोशल मीडिया यूज है, गवर्नमेंट ट्राइज टू यू नो लुक इन टू those things very very closely. So do you think कि आपकी जो Facebook है या आपका Twitter account है या आपके जो बाकी social media uses हैं, do you think that government would be interested in social media which is used by people at large? And do you think that government observes these sites? Ji Arslan. Anyone, आपको लगता है कि आपकी सोशल मीडिया साइट्स आर क्लोजली ऑब्जर्व्ड और डू यू थिंक दैट सोशल मीडिया साइट्स नीड टू बी ऑब्जर्व्ड? यस मैम, आई थिंक दे आर ऑब्जर्व्ड क्योंकि कुछ अर्सा पहले केस भी हुआ था इस बारे में. ऑलराइट, कैन यू टेल मी अ लिटिल मोर अबाउट दिस केस? ये केस किसने किया था, कहाँ पे किया था, किस वजह से किया था, एंड डू यू थिंक द केस वॉज इम्पोर्टेंट? मैम, सीईओ ऑफ गूगल एंड फेसबुक वर ब्रॉट टू कोर्ट बिकॉज फेसबुक के सीईओ मार्क ज़करबर्ग का तो हो गया था कि he does surveillance through Facebook. उसने डेटा निकलवाया था which he gave to organizations such as CIA वगैरह for. All right. So आपने I think you have pointed out to one of the most important organizations around. तो आप थोड़ा सा और इस पे elaborate कर सकते हैं कि then what happened when this matter was brought to the court? कुछ चार्जेस लगे थे और मतलब उनको कुछ डेटा पे अपना रूल्स चेंज करने पड़े थे फेसबुक के ताकि पब्लिक जो है वो अपना सोशल मीडिया बेहतर यूज कर सके विदाउट द फियर ऑफ सर्वेलेंस. ऑलराइट, एंड व्हाट डिड द कोर्ट डिसाइड?
मैम चार्जेस लगे थे ना उनपे सीईओस पे. ओके सो यू आर सेइंग के जो भी डिसीजन था कोर्ट का दैट वाज इन फेवर ऑफ पब्लिक जिसकी वजह से दे हैड टू चेंज देयर रेगुलेशन सो पीपल कुड यूज सोशल मीडिया बेटर. यस मैम. मैम एक्चुअली आई एम सॉरी. जी जी एंड्रयू. मैम एक्चुअली इस सारे केस का एक सिनेरियो ये हुआ था कि बेसिकली जब ये केस चला था उसे एक साल पहले ट्रंप इलेक्शन जीता था तो बेसिकली उस पे केस ये एलिगेशन ये थी कि एक पीआर कंपनी थी जिसने ट्रंप की वोटिंग की पीआर की थी और वो उस फेसबुक की इंफॉर्मेशन इस तरीके से यूज हुई थी कि वो हेनरी क्लिंटन की अगेंस्ट गई और वहां से ट्रंप की वोटिंग ज्यादा हुई तो उस चीज पे केस हुआ था और वहां से आगे कहते हैं मतलब आई वाज रीडिंग एन आर्टिकल जिसमें काफी ज्यादा चीजें मेंशन थी कि हमारी जितनी भी पर्सनल हमारे सोशल मीडिया पे इंफॉर्मेशन है वो लोग आराम से यूटिलाइज कर सकते हैं अपने किसी भी काम पे. तो बेसिकली मार्क जुकरबर्ग पे जो और ये गूगल के उस पे वो एलिगेशंस लगी थी वो ये थी कि हमारी एक मीडियोकर की या फिर एक कॉमन सिटीजन की अमेरिका में उन लोगों की इंफॉर्मेशन यूटिलाइज की गई है गलत उसमें ताकि वो वोट बनाए गए. ओके ऑलराइट वेरी नाइस एंड्रयू एंड हारिस. आई थिंक के जो पॉइंट्स आपने रेज किए एंड यू वर टॉकिंग अबाउट सर्वेलेंस एंड सब्सिक्वेंटली यू आर ऑल्सो टॉकिंग अबाउट अ कोर्ट केस जो कि यू कैन से कि वो एंटी सर्वेलेंस था कोर्ट केस विच मीन्स के पीपल वर रेजिस्टिंग टू सर्वेलेंस. कैन वी से दिस और नॉट? यस मैम एक्चुअली यस मैम. All right. So basically, you can see के जो surveillance है, it was always very important, especially when we talk about government, we talk about different state institutions. आपने अभी तक जिन institutions का जिक्र किया during today's session, उसमें you talked about airports, you talk about banks, you also talked about high courts or supreme courts of different countries, and you also mentioned के गूगल या फेसबुक के जो अथॉरिटीज हैं दे वर ब्रॉट टू कोर्ट फॉर द रीजन ऑफ सर्वेलेंस. ओके सो विद इन दिस जब हम व्हेन वी टॉक अबाउट सर्वेलेंस वी आल्सो मीन एंटी सर्वेलेंस मूवमेंट्स या एंटी सर्वेलेंस रिएक्शंस ऑफ पब्लिक एट लार्ज जिसमें समबडी फील्स के द मैटर शुड बी टेकन टू कोर्ट क्योंकि ऑर्गेनाइजेशंस दैट आर यूजिंग दिस डेटा फॉर देयर पर्पजेज और दे आर यूजिंग दिस डेटा फॉर विद डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस ऑफ द स्टेट should be exercising some type of control over data taake public ki freedom of speech or freedom of being a free citizen of a society kahin na kahin ascertain ho sake. Can you read this page right in front of us? It says panopticism from discipline and punish. Discipline and punish जो है वो मिशेल फूको यहाँ पे नाम लिखा हुआ है द बर्थ ऑफ द प्रिजन. ये एक बहुत पुराना और ओल्ड कॉन्सेप्ट है. यू मे हैव हर्ड द नेम ऑफ फूको बिफोर हैंड तो यू वुड हैव नोन के ये जो सर्वेलेंस जो है इट इज ऑफन यूज्ड फॉर डिसिप्लिन एंड फॉर पनिशिंग राइट. तो डू यू थिंक के जो एंड्रू डेविडसन ने थोड़ी देर पहले कहा था कि हम बच्चों को बहुत क्लोजली ऑब्जर्व कर रहे होते हैं या क्लोज ऑब्जर्वेशन कर रहे होते हैं डू यू थिंक देयर इज एन ऑब्जेक्टिव ऑफ डिसिप्लिन एंड पनिश बिहाइंड इट? बच्चों को या एयरपोर्ट्स को या बैंक्स को जब हम इतना क्लोजली ऑब्जर्व करेंगे सो डू यू थिंक द ऑब्जेक्टिव इज डिसिप्लिन? यस मैम. एंड कैसे कैसे मतलब हम एयरपोर्ट पे अगर सर्वेलेंस का फीचर यूज कर रहे हैं सो हाउ आर वी डिसिप्लिनिंग समथिंग? मैम हम मॉनिटर कर रहे हैं ना कि कोई अगेंस्ट द लॉ ना जाए ताकि सब डिसिप्लिन में रहे. ओके आई थिंक यू आर वेरी राइट कि वी आर वी मॉनिटर एयरपोर्ट्स फॉर द ऑब्जेक्टिव ऑफ डिसिप्लिन सो एवरीथिंग कैन बी अंडर कंट्रोल्ड. एनीथिंग एल्स? Anything else?
how is discipline connected with punish? How is it connected to punish? Ma'am, basically what I feel, discipline is something a citizen or anyone needs to follow. एंड मतलब अगर हम लोगों में से कोई भी इसको फॉलो नहीं करते तो ऑब्वियसली बात है हम इसकी पनिशमेंट कैन बी एनीथिंग जिसने ये डिसिप्लिन बनाया है. ऑल राइट, सो पेरेंट्स ने अगर बच्चों को कोई काम करने को कहा एंड इफ चिल्ड्रन डू नॉट फॉलो पेरेंट्स कैन पनिश देम. ठीक है, एट द सेम टाइम अगर एयरपोर्ट पे कोई एक्टिविटी ऐसी नजर आई विच इज अगेंस्ट द डिसिप्लिन, it means that the committer will be subject to some kind of punishment. Or banks pe bhi agar koi aisi activity nazar aayi which is against the discipline or norms of the banking system, to iska matlab hai person can be attested, can be arrested and punished, right? theek hai. So aap phir ye dekh sakte hain ki discipline and punishment aise variables hain, ya variable is something that changes. For example, my name is a variable or my gender is a variable, so there would be at least one variable. So if my gender more than one variables jo hain usko hum variable kehte hain, which means my gender is female and your gender is male, so that means ki there are at least two variables of gender, male and female, and third variable would be female, right? तो कोई भी ऐसी चीज जो more than one होती है उसको आप variable कहते हैं. For example, your age is also a variable, because if somebody is just born and is 1 minute old, somebody else is 1 year old or 10 year old or 100 years old, so which means age is also something that keeps on changing. तो यू कैन अंडरस्टैंड कि वो आपको यहाँ से कह रहा है कि डिसिप्लिन इज वन वेरिएबल एंड पनिशमेंट इज अनदर वेरिएबल एंड दीज टू वेरिएबल्स आर इंटरकनेक्टेड और डिसिप्लिनिंग इज समथिंग दैट गेव बर्थ टू द प्रिजन लॉन्ग टाइम बैक. ओके, तो मिशेल फूको जो है उसके काफी सारे आर्टिकल्स थे, उसके चूंकि फ्रेंच ऑथर है, फ्रेंच स्कॉलर है, तो ही हैज बीन राइटिंग अ लॉट अबाउट सेक्सुअलिटी एंड देन ही वाज आल्सो हैव बीन टॉकिंग अबाउट अ फ्यू डिफरेंट थिंग्स. तो डिसिप्लिन एंड पनिशमेंट इज वन ऑफ हिज बुक्स जो कि काफी फेमस बुक है. इसके अंदर आपको जो कीवर्ड जिसकी वजह से मैंने इसको खोला, दैट इज पेनोप्टिकॉन या पेनोप्टिसिज्म, which is more about surveillance. If we try seeing ke what is panopticism, so I would just take you to this straight forward definition. It says it is the model for external surveillance. राइट, एयरपोर्ट पे हम एक्सटर्नली सर्वेलेंस कर रहे होते हैं ना, या बैंक्स में भी एक्सटर्नल सर्वेलेंस कर रहे होते हैं. इंट्रोड्यूस बाय फ्रेंच स्कॉलर मिशेल फूको टू इंडिकेट अ काइंड ऑफ आल्सो इंटरनल सर्वेलेंस. राइट, एक्सटर्नल, इट्स आल्सो लिंक्ड टू इंटरनल, सो इट इम्प्लाइज दैट द पर्सन यू आर बीइंग वॉच्ड. ठीक है, ऑल राइट, इन पेनोप्टिसिज्म द वॉचर सीजेस टू बी एक्सटर्नल टू बी वॉच्ड. ओके, सो आपको यू शुड ट्राई अंडरस्टैंडिंग के कॉन्सेप्ट जो है एग्जैक्टली क्या चीज है. तो पेनोप्टिकॉन को ये आप अगर इसमें ये आपको यू कैन सी अ ड्रॉइंग ऑफ अ बिल्डिंग ऑन द राइट हैंड साइड. कैन यू सी दिस ड्रॉइंग? कैन यू सी द ड्रॉइंग? यस, राइट. सो आप ये कह सकते हैं कि फॉर इंस्टेंस इट्स अ काइंड ऑफ कंट्रोल, राइट. So whoever is there, he is under some sort of surveillance. कोई ना कोई उसको ऑब्जर्व कर रहा है. यू वुड फील कि शायद मैं किसी ग्लास बिल्डिंग में रहता हूँ एंड एंड समबडी इज ट्राइंग टू ऑब्जर्व माई डिफरेंट एक्टिविटीज और डिफरेंट थिंग्स दैट आई एम डूइंग, राइट. तो बेसिकली सर्वेलेंस का तो यही मतलब है ना, इफ पीपल स्टार्ट ऑब्जर्विंग और ऑब्जर्विंग मी, or if people start looking at whatever posts I am posting on my Facebook, Twitter, Snapchat, TikTok, right? Different jagahon pe whatever I am posting, if somebody is observing that closely, it means that I am being watched very, very closely. तो वो जो पेनोप्टिकॉन का जो एक है रवैया, यू नो, आप लोग तो बिल्कुल बच्चे हैं एंड माय एज इज परहैप्स इन मोर देन डबल ऑफ सम ऑफ यू, राइट. सो यू कैन अंडरस्टैंड के व्हेन आई स्टार्टेड हैविंग दीज क्लासेस, I asked in one of my earlier lectures that if students think their Facebook
if students think their Facebook posts are being monitored. So I remember one of the students said, no, nobody monitors my Facebook posts. So after so many classes, I am asking these questions again. I'm not saying if Facebook has billions of users, so every user is being watched very, very closely. But definitely, whatever people post on their social media, there might be words which may be of interest to government departments. And for example, if you are talking about something which is important for national security, right? और अभी फॉर इंस्टेंस PMLN का होने वाला है कोई ना कोई एक्टिविटी इन लाहौर ऑन आई सपोज 13th ऑफ दिसंबर डू यू थिंक के गवर्नमेंट वुड बी वुड इज प्लानिंग टू पुट दैट एक्टिविटी अंडर सर्वेलेंस एंड डू यू आल्सो थिंक दैट देयर माइट बी स्टूडेंट्स और फेसबुक यूजर्स और सोशल मीडिया यूजर्स हु मे बी कमेंटिंग ऑन दैट एक्टिविटी दैट PMLN इज प्लानिंग ऑन 13th ऑफ फेब्रुवरी इन लाहौर. Yes, ma'am. I personally think that is possible. अच्छा, तो आपको लगता है कि गवर्नमेंट उस एक्टिविटी को जो PMLN करेगी 13th दिसंबर को इन लाहौर, गवर्नमेंट वुड क्लोजली ऑब्जर्व दैट इवेंट एंड गवर्नमेंट वुड पुट दैट इवेंट अंडर सर्वेलेंस? Yes, ma'am. Actually, social media जितनी activities है अब वो social media campaigns है, business platforms है कि वहाँ से अपना consumer, अपना voter वो लोग generate कर रहे हैं. तो वो लोग अपनी हर चीज को. जी जी मैम. ओके, डू यू फील के इमरान खान ने अपनी इलेक्शंस कैंपेन के लिए, बिकॉज फर्स्ट टाइम इन 2013 उसने केपी में अपनी गवर्नमेंट बनाई, देन इन 2018 उसने नेशनल लेवल पे अपनी गवर्नमेंट बनाई, डू यू थिंक दैट इमरान खान यूज सोशल मीडिया फॉर हिज पॉलिटिकल कैंपेन इन बोथ द इलेक्शंस? यस मैम, उसने बिल्कुल किया. Alright, so you already know के he used social media for his election campaign, and you would know के के since 2013 बाकी political parties also try using social media for their political campaigns. Yes, ma'am. क्योंकि ये trend start, ये trend start हुआ था basically जब Obama basically अपनी प्रेजिडेंसी उसने शुरू की थी, वहां से ये कैंपेन्स का जो सारा ऑब्वियसली बात है पहले से स्टार्ट था, लेकिन सोशल मीडिया से अपने कंज्यूमर अपने वोटर को बनाना कि वो पोल लगा देना, ये सारा कुछ कर देना, सारी रेकमेंडेशंस वहां से बेसिकली स्टार्टअप होना शुरू हुई थी. ओके, ऑलराइट, सो बेसिकली आपकी ये बात तो बिल्कुल ठीक है के पॉलिटिकल पार्टीज आर यूजिंग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स फॉर देयर कैंपेन, विच मीन्स के व्हाटएवर दे आर डूइंग ऑन सोशल मीडिया गवर्नमेंट इज बाउंड टू चेक देयर एक्टिविटीज ऑन सोशल मीडिया, और उसके थ्रू सर्वेलेंस डेफिनेटली होती है, राइट? So this I have posted some articles on surveillance in Google Classroom, and I have also posted articles on panopticon, जो मैंने आपसे कहा कि French philosopher ने discipline and punish का concept introduce किया था long time back. तो यू कैन सी कि ये सर्वेलेंस वॉज ऑलवेज वेरी इंपॉर्टेंट. मैंने आपको वो एक बिल्डिंग की डायग्राम बनाई, एंड इफ देयर वर विंडोज विद ग्लास ऑन फोर साइड्स, यू कुड डेफिनेटली थिंक के फिर चारों साइड से या 360 डिग्रीज पे सर्वेलेंस की पॉसिबिलिटी मौजूद थी, राइट? अगर बिल्डिंग में हर तरफ विंडोज होंगी तो सर्वेलेंस कहीं से भी हो सकती है ना, राइट? सो आई वुड सजेस्ट कि आपका जो गूगल क्लासरूम में पेनोप्टिकॉन या पेनोप्टिसिज्म के हवाले से वट एवर आई हैव पोस्टेड, ट्राई रीडिंग दैट, एंड ऑल्सो ट्राई अंडरस्टैंडिंग कि सर्वेलेंस का कॉन्सेप्ट क्या है, एंड ऑल्सो ट्राई अंडरस्टैंडिंग वट इज एंटी सर्वेलेंस मूवमेंट, जो आपने अभी हारिस ने मेंशन किया और फिर एंड्रयू डेविडसन ने उसमें फर्दर एड किया कि वट काइंड ऑफ एंटी सर्वेलेंस एक्टिविटी पब्लिक हैड थॉट अबाउट, एंड पब्लिक had taken some of these international institutions for the court because they were not comfortable with surveillance. So that is where we talk about anti-surveillance movement,
right? So you would understand that whenever we are talking about surveillance or whenever we are talking about anti-surveillance, we are talking about state institutions or powerful institutions within a country, right? Yes or no? Yes, ma'am. All right. So basically, जब भी हम surveillance की बात करेंगे तो we are talking about institutions. For instance, security guard किसी ना किसी institution से ही आएगा and will be at the airport or the bank, right? For the purpose of surveillance. लेकिन जब when we talk about surveillance of our social media, considering के looking at my age and looking at your age, and if you feel कि आप इमरान खान या नवाज शरीफ की political campaigns के ऊपर you are commenting on social media and somebody is trying to read your comments, so you can understand कि someone is closely looking at comments of youth in particular. Because you being the future of this nation, it's very important to understand ke what is youth doing, right? So you can understand ke surveillance and anti-surveillance ka jo concept hai, that is linked with institutional powers, theek hai? So it also says ke somebody is collecting evidence to one lone crusader brave enough to speak truth to power, which implies के अगर आप ये बात कर रहे हैं कि जी जो PMLN है वो ये कह रही है कि हमने 13th of December को लाहौर में कोई अपनी political movement या activity करनी है and you can understand कि Muslim League has started its election campaign 2 years before the elections, right? Election तो हमारा कब होगा? अभी 2020 है. इलेक्शंस जो हैं 2023 में होंगे ना, 2023 में इलेक्शन होगा, तो यू कैन अंडरस्टैंड कि अभी 2021 इज स्टार्टिंग, तो PMLN हैज स्टार्टेड इट्स इलेक्शन कैंपेन मोर देन 2 years अहेड ऑफ नेक्स्ट इलेक्शंस, राइट? एंड यू आल्सो नो कि जो गवर्नमेंट है अगर वो कह रही है कि हमने इस तरह की एक्टिविटी लाहौर में नहीं होने देनी या एक्टिविटी जो है वो सोशल ऑर्डर के खिलाफ नहीं होनी चाहिए, समथिंग शुड नॉट गो रॉन्ग इन द सिटी एंड पब्लिक एट लार्ज शुड बी सेफ, कहीं पे गाड़ियां ना बर्न हो, कहीं पे कोई तोड़ फोड़ ना हो, राइट? सो यू कैन अंडरस्टैंड के गवर्नमेंट इज बाउंड टू प्लान सर्वेलेंस ऑफ देयर एक्टिविटी in Lahore on 13th of December. So you can say ke yahan pe surveillance is about, you know, like isne kaha ke collecting evidence, collecting ke jo bhi hai, somebody is probably trying to say something jiski surveillance zaruri hai. Okay, so you can understand ke surveillance and anti-surveillance jo hai, citizens, anti-surveillance is about citizens' discomfort over the creeping expansion of government surveillance. Ye aapko ye maine highlight kiya, right? And as I said before, ke it is important for government to plan surveillance and at the same time agar aapka koi social media page, agar aapka koi pad raha hai to aapne sirf PMLN pe comment nahi kiya hoga, you may have commented on something which is of significance to international community. For instance, abhi jo US elections hue, if you were perhaps posting comments on memes or you could realize ke kafi sari jo images share ho rahi thi on WhatsApp or on social media platform, usme Trump ke favor mein ya Trump ke against mein kafi sari images thi. For example, there was one short video jisme somebody was posing to be Donald Trump or election ke baad he was not willing to leave the White House and a commentator was telling him ke sir you have to leave White House and you could realize ke usne us video ke mutabik he was willing ke wo wahan pe sari cheezon ko damage kar de, right? So you can understand ke whatever videos were being shared or whatever images were being shared uska kahin na kahin pe koi na koi record ban raha tha and I have said it many times ke these digital posts become digital footprints which are which remain on Facebook for a very long time, right? So we can understand ke digital media ke addition ki wajah se we are talking about expansion to the government surveillance powers ke government jo hai. जी, वालेकुम सलाम.
मैम आई वाज लेट शुड आई प्रेजेंट यू नाउ मंजूर क्लास का तो टाइम खत्म होने वाला है ओनली 10 मिनट्स आर लेफ्ट एंड आई हैव स्टार्टेड अ रीडिंग एंड आई सेड के आई एम नो लॉन्गर टेकिंग प्रेजेंटेशंस इफ यू वांटेड टू प्रेजेंट यू हैड टू बी हियर इन टाइम और टुडे वाज द लास्ट डेट टू प्रेजेंट एंड लास्ट चांस टू प्रेजेंट तो बिकॉज स्टूडेंट्स वर नॉट प्रेजेंट सो आई स्टार्टेड अ रीडिंग एंड दिस इज आवर नेक्स्ट टॉपिक दैट वी आर डिस्कसिंग राइट नाउ ठीक है अब आप सिर्फ इतना करें कि आपने अपनी प्रेजेंटेशन का वीडियो रिकॉर्ड करके मुझे सेंड करें आई विल शेयर दैट वीडियो विद स्टूडेंट्स इन नेक्स्ट क्लास और वो भी उस सूरत में इफ आई हैव टाइम आफ्टर द डिस्कशन ऑफ द रीडिंग ओके आप मुझे वीडियो आज ही सेंड करेंगे एंड सेंड वीडियो शुड नॉट बी लॉन्गर देन 7 मिनट्स राइट आपने 7 मिनट्स वीडियो शेयर करना है और फिर नेक्स्ट क्लास में आपको प्रेजेंट होना है ताकि वीडियो को जब स्टूडेंट से मैं शेयर करूं तो आपके पास यू कैन आंसर क्वेश्चंस इफ एंड यू कैन लिसन टू द कमेंट्स एज वेल ओके मैम राइट सो हमने जो नई रीडिंग स्टार्ट की दिस इज अबाउट के डिजिटल एज की वजह से गवर्नमेंट्स देयर इज एन एक्सपेंशन ऑफ गवर्नमेंट सर्वेलेंस पावर्स पहले गवर्नमेंट के लिए इतना इजी नहीं था कि वो हर एक को वन टू वन ऑब्जर्व कर सके बट बिकॉज ऑल ऑफ अस आर सोशल मीडिया यूजर्स एंड वी यूज मल्टीपल प्लेटफॉर्म्स तो विच मीन्स कि वी हैव क्रिएटेड डिजिटल फुटप्रिंट्स अबाउट अस वी हैव क्रिएटेड डेटा अबाउट अस और हमारा जो प्रेजेंट डेटा है वो तो हमारे तमाम बिहेवियर हमारे एटीट्यूड्स अब हमारे रिएक्शन के बारे में बताता है सिंस आवर चाइल्डहुड बिकॉज द प्रेजेंट जनरेशन हैज बीन यूजिंग डिजिटल जो आपकी सोशल मीडिया फॉर सो मेनी इयर्स नाउ आई थिंक मेनी ऑफ यू माइट बी यूजिंग सोशल मीडिया फॉर पास्ट 10 ईयर्स नाउ ऐसे ही है Yes, ma'am. All right. So we can understand ki humne we have created digital footprints and somebody smart enough can go through our Facebook pages and would instantly know what kind of person I am, what kind of things I have been posting over past 10 years now. I think maine apna Facebook page create kiya in 2009, which means ke abhi koi it's more than 10 years. तो उस मेरे फेसबुक को क्लोजली ऑब्जर्व करने के बाद यू वुड नो इन डिटेल अबाउट माय बिहेवियरल पैटर्न फॉर एग्जांपल कि मैडम किस चीज पे किस तरह रिएक्ट करती हैं एंड व्हाट काइंड ऑफ पोस्ट शी मे बी पोस्टिंग ऑन हर फेसबुक राइट सो आई सेड कि वी हैव क्रिएटेड डेटा अबाउट आवर टेम्परामेंट अबाउट आवर पर्सनैलिटीज एंड अबाउट आवर यूसेज ऑफ सोशल मीडिया So it says that 2008 was the first time when somebody went to court, for example, या फिर ये जो movement resistance जो surveillance started in October 2008, जिसमें वो कह रहा है कि globally coordinated public protest against government surveillance led by concerned citizens, campaigners and civil society organizations, so which means ki ordinary citizen bhi utna hi concerned tha about surveillance aur campaigners jo ke koi bhi ho sakti hai any organization or any person who feels ki ji surveillance itni closely nahi honi chahiye राइट या सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशंस जिनको लगता है कि इट इज अगेंस्ट पब्लिक इंटरेस्ट दैट यू गो थ्रू सर्वेलेंस एंड आई टोल्ड यू बिफोर के सिंस लास्ट आई वुड से सिंस द स्टार्ट ऑफ द मिलेनियम पाकिस्तान में लॉस चेंज हो रहे थे और फॉर द पास्ट 20 इयर्स दिस टाइप ऑफ कैंपेन्स वर बीइंग हर्ड कि गवर्नमेंट कैन टेक अवे फॉर एग्जाम्पल माई कंप्यूटर और माई लैपटॉप एंड गो थ्रू इट क्योंकि मेरे लैपटॉप में तो काफी सारी इंफॉर्मेशन होगी ना इवन जो डिलीटेड फाइल्स हैं उनका भी डेटा कहीं ना कहीं मौजूद होगा एंड इज रिकवरेबल राइट सो यू कैन से कि ये सर्वेलेंस के जो लॉज चेंज हुए एंड देन आई ऑल्सो मैंशनड के बैक इन 2013-14
जो है याहू के ऊपर फॉर एग्जांपल जो ईमेल सिस्टम्स हैं डिफरेंट, उसके गवर्नमेंट ने राइट्स ले लिए और फीचर ऐड किया गया अबाउट 8 to 10 years ago के आपने रेड को अनरेड और अनरेड को रेड कर दिया, राइट? सो इट मीन्स कि समबडी कुड रीड योर ईमेल और उसको दोबारा अनरेड कर सकता है. तो सो बाय द टाइम यू ओपन योर ईमेल बॉक्स आपको यही लगेगा कि इट हैज नॉट बीन रेड बिफोर. और उसके अलावा सो ओवर पास्ट 10 or more years काफी सारे रूल्स रेगुलेशंस पाकिस्तान में भी चेंज हुए हैं. सो यू कैन टॉक अबाउट सर्वेलेंस एंड रेजिस्टेंस टू सर्वेलेंस मूवमेंट्स वर्ल्ड वाइड in which ordinary citizens, campaigners and civil society jo leadership hai, they were concerned. Okay, for example, I mentioned before ke censor board of film jo hai, Central Board of Film Censors Pakistan, usme censorship mein jo board ke jo members hain unme se कुछ मेंबर्स जो हैं वो सिविल सोसाइटी के हैं, विच मीन्स के दैट मेंबर कैन बी प्रिंसिपल ऑफ अ कॉलेज और वाइस चांसलर ऑफ अ यूनिवर्सिटी. सो ही रिप्रेजेंट्स और शी रिप्रेजेंट्स सिविल सोसाइटी, सो विल बिकम मेंबर ऑफ सेंट्रल बोर्ड ऑफ फिल्म सेंसर्स. एट द सेम टाइम कुछ मेंबर्स वहाँ पे सिक्योरिटी डिपार्टमेंट्स फॉर इंस्टेंस ISI पुलिस या किसी FIA के मेंबर्स हो सकते हैं. Who will be sitting in censor board to see के जी ये जो फिल्म बनाई है इसमें कोई ऐसा content तो नहीं है which is against the social order. So you should understand के resistance to surveillance will always be there and it is very important for government to monitor data which even is about art. Film is about art. Painting is about art. Dance is also about art. So government might be interested in any kind of art form or any kind of expression. क्योंकि उनको लगता है कि artist तो ऐसी बात कर ही सकता है which would be resistance against any form of oppression जो कि social या state oppression consider किया जा सकता है and people would react to it and there were always serious resistance against such things. Okay, I think with this I would close today's session and we will continue reading this article in next class.